फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल आयुर्वेदा एंड इन्फॉर्मेटिव चैनल। एज यू नो, मैं हूं ममता और मैं आज आपके सामने लेकर आ गई हूं बांस के चमत्कारी औषधीय गुण, उपयोग और फायदे। बांस का परिचय देने की मुझे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। इसके बारे में अधिकतर हमारे हिंदुस्तान में सभी जानते हैं कि बांस की ही बांसुरी कृष्ण जी बजाया करते थे। क्यों बजाया करते थे? कुछ तो खास होगा इसमें। बांस बहुत ही औषधीय गुणों से भरपूर एक वृक्ष है। बांस की जड़ें हमारे शरीर को शुद्ध बनाती हैं। इसकी जड़ों को जलाकर बारीक पीसकर चमेली के तेल में मिलाकर यदि गंजे सिर पर लगाते हैं तो इससे गंजे सिर में आराम मिलता है, बाल झड़ने बंद हो जाते हैं। बांस के पत्तों का रस मिलाकर निकालकर और शहद के साथ मिलाकर पीते हैं तो इससे आपकी खांसी शांत हो जाती है। इसके पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से स्त्रियों में रुका हुआ मासिक धर्म पुनः शुरू हो जाता है। इसकी जड़ों का अचार बनाकर खाने से वात, कफ, खून के विकार दूर होते हैं तथा पित्त, सफेद दाग, सूजन और शरीर के जख्मों को भर जाते हैं। जी हाँ, और बांस के अंकुर रूखे, भारी, दस्त तथा कफ को बढ़ाते हैं तथा ये वात और पित्त को भी पैदा करते हैं। जिन्हें पित्त की शिकायत हो, वात की शिकायत हो, वो इसके सेवन से बचें। बांस के चावल कसैले, मीठे और स्वादिष्ट होते हैं। ये शरीर के धातु को गाढ़ा और पुष्ट करते हैं, शरीर को मजबूत और शक्तिशाली बनाता है। यह कफ पित्त को खत्म करता है तथा बहुमूत्रता को रोकने के काम आता है। इसे वंशलोचन भी कहा गया है। वंशलोचन यानी फीका, मीठा, रक्त शोधक तथा धातुवर्धक होता है। यह वात, पित्त, कफ, क्षय, टीबी, सफेद दाग, बुखार तथा पीलिया जैसे रोग को भी दूर करता है। इसे इसलिए कहा गया है क्योंकि 60 वर्ष का जब ये हो जाता है तो इस पर बीज आने लगते हैं और थोड़ी थोड़ी दूरी पर बीजों का झुंड सा आने लगता है जो पक जाते हैं। सूखने के बाद इसे बांस जो है जब सूख जाता है तभी इससे नए बीज आ जाते हैं और उन बीजों से ही चावल जैसा कुछ निकलता है जिसे चावल कहा गया है। बीज निकलते हैं वो गेहूं के बीज के समान होते हैं। गरीब और आदिवासी लोग इसकी रोटी बनाकर भी खाते हैं। बांस की टोकरी, चटाई, सूप, पंखे आदि ये सब वस्तुएं तो आपने देखा ही होगा। इसमें कपूर की तरह एक पदार्थ निकलता है जिसे वंशलोचन कहा गया है। जंगलों और मैदानी भागों में, पर्वतों पर बांस पाया जाता है और ये बांस दो तरह के होते हैं, एक पतला होता है, एक मोटा बैम्बू होता है तथा सफेद रंग का फूल होता है जो बांस में एक प्रकार के चावल भी निकलते हैं उससे, उसके जो फूल से निकलते हैं। इसका स्वाद फीका होता है तथा स्वभाव उसका शीतल होता है, यानी वो ठंडा होता है। खांसी में 6 मिलीलीटर जो है बांस का रस, अदरक का रस, शहद का रस मिलाकर कुछ समय तक सेवन करने से खांसी, दमा आदि रोग भी ठीक हो जाता है। बांस देख रहे हैं ना, इसमें से नहीं दिखेगा, ये लकी बैम्बू है। मैंने तो सिर्फ आपको पिक्चर दिखाने के लिए आपको बताया है। इसके पत्तों का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन एक बांस वो होता है जो एकदम बरसात के दिनों में ताज़ा निकलता है, अंकुरित होता है, ककड़ी की तरह फटाक से टूट जाता है। उसका रस निकलता है, उसे खाया भी जाता है, उसमें से उसका अचार, सब्जी के बहुत तरह से प्रयोग में लाया जाता है। बांस की कोपल, मुलायम पत्तियों का रस, आँख की गुहेरी ठीक हो जाती है इससे। जो अगर मुलायम पत्तियों का रस आँखों में लगाते हैं तो वो कहते हैं ना, आँखों में अंजनियारी निकल आई, कष्टार्तव अर्थात मासिक धर्म में कष्ट के साथ आना। जी हाँ, बांस के पत्ते तथा बांस की कोपल या गांठ का काढ़ा पिलाने से गर्भाशय का संकोचन और आर्तव मासिक धर्म की शुद्धि होती है। इसे 40 ग्राम की मात्रा में प्रत्येक 6 घंटे पर सूखे पानी के घुले पुराने गुड़ के साथ इसे मासिक स्राव के बीच 5 दिन के पहले पिलाना चाहिए। बांस के फूल के रस की 2-3 बूंदें रोजाना 3-4 बार कान में डालने से बहरेपन के रोग में धीरे धीरे लाभ होने लगता है। कि कोपल का रस निकालकर कीड़े पड़े घाव पर अगर डाला जाए और इसकी पोटली बनाकर उस घाव पर बांधी जाए तो घाव शीघ्र ही ठीक हो जाता है। पुराने से पुराना घाव ठीक हो जाता है और जल्दी ही सूखने लगता है। गर्भाशय के संकुचन की शुद्धि में भी बांस के पत्तों की कोमल गांठों के काढ़े से रोजाना 40 ग्राम गुड़ मिलाकर 4 बार लेने से गर्भाशय का संकुचन और गर्भाशय की शुद्धि हो जाती है। रक्त पित्त में, जैसे बलगम में खून आने लगता है, ऐसे रोग में बांस के कोमल पत्तों का चूर्ण 1 ग्राम दिन में
2 बार लेने से आराम आता है। किसी रोगी को गोली भी लगी है तो बांस के कोंपल का जो रस होता है वो भी उस घाव पर लगाए तो घाव फैलता नहीं, खराब नहीं होता और घाव जल्द से जल्द भी ठीक हो जाता है। इस तरह का इन्फेक्शन होने का डर नहीं रहता है। इससे होने वाले दोष, जी हाँ, जैसे इंजेक्शन वगैरह लगाते हैं और घाव हो जाता है, बिगड़ जाता है कोई, उस पर भी अगर आप बांस के पत्तों का लेप लगा सकते हैं तो उससे ठीक हो जाता है। गठिया रोग भी इससे ठीक हो जाता है। जी हाँ, बांस की कोंपलों को या गांठों को पीसकर जोड़ों पर लगाने से दर्द में आराम मिलता है। और आँख का फड़कना, बांस की मुलायम सी पत्ती आँख पर उसका रस लगा लें तो आँख का फड़कना बंद हो जाए। लोगों के लिए इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर आती रहती हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइबर बढ़ाइए यार, इतने लोग देखते हैं तो सब्सक्राइबर तो बढ़ाना चाहिए ना। आपके लिए इस तरह की रोचक जानकारियाँ और ज़रूरी और ख़ास जानकारियाँ लेकर आती रहूँगी। दाद से बहुत से लोग परेशान हैं। बांस की जड़ को घिसकर दांत पर लगाने से दाद भी ठीक हो जाता है। और मूत्र घात, जैसे ये बीमारी अधिकतर स्त्री और पुरुषों दोनों में होती है। जैसे कहते हैं कि पेशाब के साथ धातु जाना, मूत्राघात कहा जाता है उसे। और इसमें भी जो है इसके बांस के जो है चावल के पानी में, ये धातु रोग होने पर चावल के पानी में बांस की राख को चीनी मिलाकर रोगी को पिलाने से लाभ हो जाता है। अगर पारा खा लेने पर, को पारा खिला दिया है या गलती से किसी ने खा लिया है, उसके लिए भी बड़ी रामबाण औषधि है। बांस के थोड़े से पत्तों को पीसकर उसका रस निकाल लें और पारा खाए हुए रोगी को चीनी मिलाकर पिला दें, इससे जल्दी ही लाभ होगा। सुना हो ना, रक्तजन्य दाह, ये बड़ा ही दुर्लभ बीमारी है, हर किसी को नहीं मिलती है देखने में। बहुत ही बीमारी ऐसी है, ये बड़ी खराब बीमारी है और हर किसी को नहीं होती। जैसे कहते हैं खून में जलन, जी हाँ, इसके लिए भी बांस की डाल के काढ़े को ठंडा करें, काढ़ा बनाएं उसको ठंडा करें और उसको शहद के साथ मिलाकर पिलाएं। उससे जलन, जो शरीर में कहते हैं ना जलन हो जाती है, एकदम से खून में जलन हो जाती है, वो शांत हो जाती है इससे। मूत्र रोगी में जैसे बार बार पेशाब आना, इसके बांस के सूखे पत्तों का काढ़ा बनाकर सुबह शाम सेवन करने से आराम मिलेगा। रोगी को प्यास लगने पर भी इसे ही पिलाना चाहिए। को खांसी हो गई है, सांस लेने में दिक्कत हो गई है, सांस की बीमारी है, इसके लिए भी वंशलोचन का चूर्ण शहद के साथ मिलाकर देने से बच्चों की खांसी और सांस दमा रोग जैसे ठीक हो जाता है। और बांस की गांठ के पानी को, जी हाँ, बांस की गांठ को पानी में मिलाकर अगर उबालकर इसे पिलाकर इसका काढ़ा बनाकर दें, उससे भी इसे लाभ होगा। प्रमेह, किसी भी तरह के प्रमेह के लिए है वंशलोचन, शीतल, चीनी, नाग केसर और इलायची के दानों को बराबर मात्रा में पीस लें। फिर इसे कपड़े से छानकर चंदन के तेल में गीला करके सुपारी के बराबर गोलियां बना लें। इसके बाद सुबह शाम 40 मिलीलीटर ठंडे पानी के साथ 5 ग्राम की चीनी और 1 गोली डालकर पीने से सर्व प्रमेह रोग, जी हाँ, ठीक हो जाता है। शरीर में गर्मी बढ़ने से दूध और मिश्री के साथ 4 ग्राम जो है ना, ये पीसकर वंशलोचन का सेवन करना चाहिए। इससे शरीर की गर्मी शांत हो जाती है। बताए गए नुस्खे आपकी जानकारी के लिए दिए गए हैं। कोई भी उपाय या दवा का प्रयोग करने से पहले आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह जरूर ले लें। और मैं इसी तरह की रोचक जानकारियाँ लेकर आपके लिए आती रहूँगी। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए प्लीज़, और लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए। वीडियो को पूरा अवश्य देखें।